ये तो उड़ गए थे कल। तो रोज ही उड़ते हैं। नहीं, मेरा मतलब है कल इनका पिंजरा खुला रह गया था। खुला नहीं रह गया था, किसी ने खुला छोड़ दिया था। खोलने वाले को ये इल्म नहीं था शायद कि ये पिंजरा इनकी कैद के लिए नहीं, इनकी हिफाजत के लिए बना था। मेरी ये कबूतर ये बात जान, चाहे सातों आसमान घुमाए, पलट के यहीं आते। मगर कैसे, क्यों? मोहब्बत लगाओ, मुझसे भी है और इस जगह से भी। मोहब्बत इन्हें दूर नहीं जाने देती।